आपको रामायण का जटायु तो याद ही होगा, क्योंकि केरल में मौजूद है जटायु की ये मूर्ति। बता दे, रामायण को ध्यान में रखते हुए इसका भी एक पंख कटा हुआ है। ये मूर्ति 70 फीट ऊंची और 200 मीटर लंबी है। जटायु की इस मूर्ति को बनाने में 10 साल लगे थे। कहा जाता है कि रामायण काल में जटायु घायल होकर इसी पहाड़ पर गिरे थे। जमीन से 400 फीट ऊंचे इस पहाड़ पर इस मूर्ति को बनाना इतना आसान भी नहीं था। बता दे, जटायु की इस मूर्ति को कंक्रीट और स्टील से बनाया गया है। अगर आप कभी केरल जाए तो इसे जरूर देखिएगा। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले।